So this is me without mic. And this is me with the mic. If your budget is low but you still want that professional audio for your content, I think this mic is gonna be your new best friend. तो वे मैंने इसको फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था एंड ऑनेस्टली मुझे आइडिया नहीं था कि इतना अफोर्डेबल रेंज में लाइक अंडर 250 रुपीज मुझे ऐसे माइक मिल सकता है। एंड सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि ये एंड्रॉयड एंड iOS दोनों पे ही सपोर्ट करता है, तो टेंशन लेने की कोई बात। अगर तुम कंटेंट क्रिएटर हो या बनना चाहते हो एंड बजट थोड़ा टाइट है, आई थिंक ये माइक ले सकते हो बिकॉज ये माइक तुम्हारा लिटरली लाइफ सेवर। और अगर ये माइक का लिंक चाहिए तो कमेंट लिंक, आई विल सेंड यू इन DM। बाय।